चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पूर्ति और आप देख रहे हैं इनोसेंट पूर्ति ऑफिशियल में आप सभी का स्वागत है। और ये है मेरा शॉर्ट ब्लॉग वीडियो। आप लोगों को दिखाना चाहूँगी कि आज सुबह से बारिश हो रहा है, अभी रात तक बारिश बंद नहीं हो। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? और आप लोगों के गांव में कैसा बारिश हो रहा है कि नहीं, और सब कमेंट सेक्शन में बता कर जाओ। और ये दिखाएंगे, ये हमारा मैदान है जो मैं ये अम्ब्रेला क्या बोलते हैं इसको, छाता है क्या? चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। ये पकड़ के मैं अभी यहाँ पे आया हूँ तो दिखा कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोंडा। ये तो दिख नहीं रहा है इतने, ये बारिश आज सुबह से हो रहा है लेकिन खत्म भी नहीं हो रहा है। अरे हाँ भाई हाँ। तो यहाँ पे मैं वीडियो अपलोड करने आया था। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। क्योंकि हमारा घर के पास तो नेटवर्क स्पीड कम है, अब तो सच बोल दे भोसड़ी के। यहाँ पे अच्छा मिलता है और अपलोड भी जल्दी होता है। तो चलिए इतना में ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। को शेट ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाकर शेट ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।